जाने लगे हैं। तो गाइस आज हमें जाना है शाम को 10 बजे एक डिनर पार्टी में जो हमारे शिवालिक कॉलेज से ऑर्गेनाइज किए द आर्ट इज सक्सेस पार्टी बिकॉज हमें क्लास A+ मिला है। तो उसकी वजह से हमें साड़ी में बहुत है। तो डिनर है हम रात को 10 बजे तो हम निकल जाएंगे 9 बजे क्योंकि 1 आधा घंटा तो आने में लग जाएगा ना। वो है मधुबन होटल में। ये मधुबन होता है तो ये न्यू ड्रेस मैंने एक शॉट डाला है तो देखिए सब डिटेलिंग सारी आपको पता चलेंगी। तो मैं यही यूज करने वाली हूँ रात को। एंड गाइस अगर किसी को जानने में जब मैं 4-5 साल की थी तो मैं कैसे दिखती थी आज मेरा फेस देख लो ऑलमोस्ट देख लो आज मम्मा ने मेरी फोटो खींची तो मैंने मम्मी को बोला मम्मा मैं तो 4 इयर्स की लग रही हूँ और आप ऐसे लग रहे हो जैसे अभी जैसे आपने अभी मुझे पैदा किया हो। इतना सूझा वाला बंदर जैसा। तो बंदा कम करता है तो ये प्यारे तारी मैं अजीब हरकतें करने लग जाती हूँ बात पे। चलो मिलते हैं हम आपको मधुबन होटल के रास्ते में या फिर मैं कहूँ रात के 10 बजे डिनर में।